चलो वॉक करके एज पॉइंट पे, नजर सामने और आगे चलो। पहले कैमरे को हाई करो। हाय, लेट्स गो। कम बैक। साइड में चलो। ज़्यादा पीछे नहीं जाना, ठीक है? किधर से कूदना? 1 2 और जंप। 3 रुकना नहीं है मैंने बीच में, ओके? ओके चलो Go for it! let's go 3 2 1 run